قرآن کریم کو اپنے سینوں میں محفوظ کر کے اللہ تعالیٰ کے حفاظت قرآن کے وعدے کو مکمل کیا. اور کچھ حضرات نے قرآن کریم کے معنی اور مفاہیم احادیث پاک کے ذخیرے کو پڑھ پڑھ کر امت کے رہنمائی کے منصب جلیلہ پر فائز ہوئے. میں ان سب کے لیے دعا ہوں کہ اللہ تعالیٰ زندگی کے ہر موڑ اور ہر مرحلے میں ان کو کامیابیوں سے نوازے اور دین عالی کی عالی خدمت کے لیے ان کو قبول فرمائے. آپ سب کو یہ اندازہ ہوگا الوداع اور جدائی کا جو مرحلہ ہوتا ہے وہ بڑا ہی کٹھن ہوتا ہے, اس کو سہنا بڑا ہی مشکل ہوتا ہے. خود آخر و جہان صلی اللہ علیہ وسلم کو جب علم ہوا کہ یہ سال اپنے صحابہ کے درمیان رہنے کا میرا آخری سال ہے, اس کے بعد میں نے رفیق اعلیٰ کی طرف جانا ہے, تو آپ علیہ السلام کے اپنے صحابہ کو رخصتی کے علامات فرماتے ہوئے آپ دیدہ ہوا کرتے تھے. ایک موقع پر آپ نے بہت ہی تفصیلی اور لمبی چوڑی بیان فرمایا. صحابہ کرام سارے کے سارے عشاق رسول تھے, ہر عاشق اپنے معشوق کے کنایوں کو اشاروں کو بہت سمجھتا ہے. ایک صحابی کھڑے ہوئے اور فرمایا یا رسول اللہ فدا کا بی وانی کانہا بھی نصیحت مدعین. آقا آپ نے آج جو بیان فرمایا اس بیان سے اندازہ ہوتا ہے یہ ایک نصیحت کرنے والے کی نصیحت ہے. لگتا ایسا ہے کہ آپ ہمیں چھوڑ کر جانے والے ہیں. آپ علیہ السلام نے بھی اس بات میں خاموشی پڑھی. آپ علیہ السلام نے نہ صرف بقید حیات اور زندہ صحابہ کو الوداعی اشارت دی ہے, حضرت جابر کو گورنر بنا کر رخصت کرتے ہوئے فرماتے ہیں جابر آئندہ سال جب آپ مدینہ آئیں گے تو آپ کا وضو میری قبر کے پاس سے ہوگا. اور آپ نے صرف زندہ صحابہ ہی کو رخصت نہیں کیا بلکہ شہداء احد جس بے دردی اور بہیمیت سے جن کو شہید کیا گیا تھا اور ان کی مبارک لاشوں کے ساتھ ظلم ستم کے جو پہاڑ اٹھائے گئے تھے, 8 سال ان کی تدفین کے بعد آپ وہاں جا کر ان کی نماز جنازہ 8 سال بعد الوداع کے طور پر رخصتی کے طور پر پھر آپ نے مسلمان کے جنازہ پڑھا. اسی طرح مجھ سے بے علم نکما کے شاگرد جب اس سے جدا ہو رہے ہوتے ہیں مجھے یہ گناہ خوشی ہے کہ انہوں نے پڑھ پڑھ کر علوم نبوت کو حاصل کر کے یہاں سے رخصت ہو رہے ہیں, لیکن ان کی جدائی کا جو داغ مجھ کو اور باطن کے دل پر جو پڑ رہا ہے اس کے الفاظ کے لیے میرے پاس الفاظ کا جامع بہت تنگ پڑ رہا ہے, بلکہ الفاظ مجھے یاد ہی نہیں آ رہے ہیں. اس واسطے میں رخصتی کے موقع پر اپنے طلبا کو سب ایک نصیحت کے کلمات بتا دینا چاہتا ہوں, اس لیے کہ رخصتی کے وقت کے کلمات لوح قلب پر نقش ہوتے ہیں,
वो याद रहते हैं। मेरे कानों में मेरे शेख तिर्मिज़ी मुफ्ती मोहम्मद तबी उस्मानी से अल्फाज हर वक्त गूंज रहे होते हैं। मुश्किल से मुश्किल के मरहले पर वो मेरे लिए ढारस का काम देते हैं, वो मेरा हाथ पकड़ कर ऊपर चलाते हैं, मुझे शिकस्त से चूर होने से बचाते हैं, मेरे हाल हौसले को हर वक्त वो एक महमीज का काम करता है। ये दारुल उलूम आपका मामला है, जाए अमन है। इसी दारुल उलूम के बारे में उन्हीं के बिरादर कबीर जकी कैफी का शेर यहाँ पर लिख कर लगाया गया है कि वो सुरूर नूर का अब सूरज है, ये दस्तगाह दीन है दारुल उलूम है। यहाँ से जाओगे तो बड़े बड़े मुरीद खौफनाक लरसाते के वाले फिर तुम्हारे मुंतजिर हैं। ऐसे ही होता है, एक आलिम दीन जब दीन खिदमत के लिए मैदान में उतरता है तो उनके मुखालिफीन का एक जम्मे वकील के साथ उनका वास्ता पड़ता है। आपको अंदाजा होगा नबूवत के ऐलान से पहले आकाए दो जहान का लगा तमाम तबकात में लोग अपनी अमानतें अपने राज सब कुछ आपके पास रखते थे। आप एक सालिक के मनसब के बढ़कर मुस्लिम के मनसब पर फाइज होकर नबूवत का ऐलान किया तो आपका वो चच्चा जो रिश्ते को बढ़ाने के लिए रिश्ते के अंदर किसके काम लाने के लिए आपकी दो बेटियों का निकाह आपने दो बेटों के साथ कर लिया था वो इतना खौफनाक दुश्मन बनकर सामने आता है, अपनी कदीम ज़बान से इमामुल अंबिया को यूं मुखातिब करता है तब्बत लका सायरुल अय्याम अलिहादा जमातना, सारा दिन हलाकत तुझ पर मुसल्लत हो, इसीलिए इसको हमको यहाँ जमा किया है और दुश्मनी की सारी हदें पार करके अपने दोनों बेटों के जरिए से अब आकर दो जहां की दोनों बेटियों को तला। तो मैं अपने तलबा से कहता हूँ विरासत नबूवत में सिर्फ इज्जत सिर्फ ताज़ी सिर्फ तौहीद सिर्फ तकरीम ही नहीं है, रिसालत नबूवत विरासत नबूवत में जहाँ जहाँ आकाए दो जहान के रास्ते में कांटे बिछाए जाते थे ये कांटे आपके रास्ते में भी आएंगे, जहाँ जहाँ सर मुबारक पर कजरे डाले जाते थे यही रवैया आपके साथ में रखा जाएगा, जहाँ जहाँ मुख्तलिफ इल्जामात आकाए दो जहान पर आए थे वहाँ वहाँ वो इल्जामात आपके लिए भी आएंगे। लेकिन बकौल मेरे शेख विरासत नबूवत में इनको कबूल कर लो बल्कि इनको हाथ बनाकर गले में डालो तब जाकर विरासत नबूवत के मनसब के साथ वफा होगा, तब जाकर अपनी काम कर सकेंगे। इन तमाम मुश्किलात को हंसी खुशी और दिल और जान से शौक से कुछ सीखकर दीन के आले खिदमत के लिए अपने आप को तैयार किया। दूसरी बात यह है कि हम कयामत के बहुत नजदीक आ चुके हैं। बकौल मुफ्ती रफी उस्मानी साहब रहमतुल्लाह तआला पर मुस्लिम शरीफ के शेख फरमाते हैं कयामत के बड़े बड़ी बड़ी निशानियां सब जाहिर हो चुकी है, कुछ कुछ निशानियां बाकी है, कयामत बहुत करीब आ चुकी है। और कयामत जब करीब आती है तो दीन इस्लाम के खिलाफ साजिश का बाजार गर्म होता है, नित नए साजिश जन्म लेते हैं, तरह तरह के दीन इस्लाम के खिलाफ काम उन मुखालिफीन का उन शरारत कैश लोगों का उन मुफसिदीन का
मुकाबला करने के लिए मेरे अजीजों दो काम कर लो, एक अपनी रूहानी दुनिया को आबाद रखो, पांच वक्त नमाज जमात के साथ वो हो लेकिन और रात को उठकर अपने रब से अपने तालों को जोड़कर अपने ईमान को गुस्सा रंगेजी के नूर से मुनव्वर करके रूहानी ताकत को अपना कर इनके मुकाबले के लिए तैयार। इकबाल ने कहा है, रोमी हो राजी हो गजाली हो अत्तारी, कुछ हाथ आता नहीं बे आह सहर का ही। यानी इस दुनिया के अंदर कितने बड़े लोग और नाम पर लोग पैदा हुए हैं। इमाम बुखारी के बारे में मेरे मोहतरम उस्ताद ने यह कह भी दिया कि आकाए दो जहान ने एक शाफी मसलक इमाम को कहते हैं कि इमाम शाफी की किताबें तक पढ़ाओगे, क्या मेरी किताब आप नहीं पढ़ाएंगे। शेख कहते हैं कि ख्वाब में आकाए दो जहान की आवाज सुनकर मैं तो पसीने में शराब और हुआ, मेरे रोंगटे खड़े हुए, मैं खौफ ज़दा हुआ, ये मुझसे क्या बड़ी गलती हो गई। बस अब अदब पर इमाज पूछा, आका आपकी किताब कौन सी है। आका दो जहान ने फरमाया, मेरी किताब इमाम मोहम्मद बिन इस्माइल की बुखारी शरीफ है। इतने अजीम किताब को पढ़ने से पहले अपनी रूहानी दुनिया को आबाद और रूहानियत को अपना कर फिर अपने दोस्त के फितनों को समझना है, उनके तरीके वारदात पर एक गहरी नजर रखनी है और उसके लिए फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, मेरे दौर के अंदर जितनी साजिशों का तरीका है, जितनी शैतानी चालें हैं, मैंने सब कुछ सीखा है। उनको अपनाने के लिए नहीं बल्कि उनसे खुद बचने के लिए और अपने आवाम को बचाने के लिए, इसलिए कि अक्सर लोग साजिशों को न जानते हुए लाइल्मी में खुद उसमें मुब्तला हो जाते हैं। आपने दुनिया की साजिशों को समझना और उनके मुकाबले के लिए इस्लाम के दिफा के लिए अपने इल्म को रासख करना है, अपने इल्म को पुख्ता करना है और अपने उलूम के अंदर रोजाना की बुनियाद पर इजाफा करना है। इसके लिए खुसूसियत के साथ तलबा के साथ बिलकुल तमाम शुरका के लिए मेरी एक तजवीज और दरखास्त और एक छोटा सा निसाब है, वो इस तरह है कि रोजाना कुरान करीम की तफसीर मारिफुल कुरान के कुछ हिस्से को जरूर मुताला करना है और मारिफुल कुरान के नूर से अपने कुलूब को मुनव्वर करना है, ये एक लाजिमी निसाब था। दूसरे नंबर पर मारिफुल हदीस 7-8 जिल्दों पर मुश्तमिल है, बहुत आसान और सहल है और बहुत से मसाइलों का उसमें हल है। मारिफुल हदीस का मुतालिया भी रोजाना की बुनियाद पर अपने ऊपर लाजिम करना है। और तीसरे नंबर पर अजीज तलबा भी दूसरे माजा शुरका से भी दरख्वास्त है, इस्लाही खुतबात के नाम से शेख उल इस्लाम मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी साहब दामत बरकातुहुमुल आलिया की तकारीर का मजमूआ है, 25 जिल्दों पर मुश्तमिल है, उसको हासिल करना है। रोजाना एक बयान को जरूर पढ़ना है, समझ कर पढ़ना है और जहां जहां मुश्किलात आए वहां